شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد باہر جو احباب ہیں سب سے میں گزارش کروں گا کہ اندر تشریف لانے یہ درس کی مجلس ہے جس میں اللہ کے فرشتے ہمارے ساتھ ہوتے ہیں اور اللہ تعالیٰ ملاءِ اعلیٰ کے پاس اپنے مقرر فرشتوں کے پاس ہمارا ذکر کرتے ہیں اس پر مجھے اور آپ کو یقین ہونا چاہیے اس لیے کہ میری بات نہیں ہے نہ آپ کی بات ہے میرے اور آپ کے پیارے نبی کی بات صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید سورۃ النساء آیت نمبر 31 اللہ تبارک و تعالیٰ نے آیت فرمائی ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے اگر تم بڑے گناہوں سے بچو گے اگر تم بڑے گناہوں سے بچو گے تو ہم تمہارے چھوٹے گناہوں کو معاف کر دیں نکفر عنكم سيئاتكم ہم تمہارے چھوٹے گناہوں کو معاف کر دیں گے وندخلکم مدخلا کریما اور باعزت مقام جنت میں ہم داخل کریں گے بڑے گناہ چھوٹے گناہ دو طریقے کے ہیں اسے میں اور آپ آسانی سے سمجھ سکتے ہیں کہ ہم باہر جاتے ہیں کپڑوں پہ دھبے لگ جاتے ہیں کچھ دھبے دار ایسے ہیں پانی سے دھو کو چلے جاتے ہیں لیکن کسی داغ دھبے کو دھونے کے لیے نکالنے کے لیے آپ کی زوجہ محترمہ کو محنت کرنی پڑتی ہے اسے آلہ لگانا پڑتا ہے کیا کیا لگانا پڑتا ہے تب جا کر وہ داغ میرے بھائی پیچھے جو بچے ہیں آپ سامنے آ جائیں گے نا بڑے جوان لوگ ہیں مشاہد انسان سامنے کیا ہے جیسے ہم لوگ کہتے ہیں کہ جیسے جیسے ہم دور ہوتے جاتے ہیں شیطان کیا کرتا ہے اپنے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مثال دے کر سمجھایا جیسے شیر ریبڑ سے الگ ہونے والی بکری کو کھاتا ہے شیطان مجلس سے دور ہونے والے آدمی کو اچک لیتا ہے ذرا دور ہوئے کہ نیند آتی ذرا نیند آئے نا ان کو باہر گئے تو باہر لے چلا نہیں ایسے چلا تو جیسے ہم نے اللہ تعالیٰ سے دعا کریں اللہ تعالیٰ اس ماں کو صبر دے حوصلہ دے اللہ تعالیٰ وہ ساری فیملی کو اللہ تعالیٰ صبر دے جن کا جوان بچہ 16 سال جس کی عمر تھی کل رات ایسے ہی ایکسیڈنٹ میں اس کا انتقال ہو گیا عالمگیر کے اہل حدیث مسجد سے جو بچہ جڑا تھا تو بتاتے ہیں کہ 2:30 بجے تک تو بچہ مسجد ہی میں تھا 2:30 بجے تک بچہ مسجد ہی میں تھا تو تھوڑی چیزیں ہیں جو ہماری حالت بدلتی نہیں ہے لاکھ خطیب بولتے ہیں واعظین بولتے ہیں نصیحت کرنے والے بولتے ہیں لیکن ہماری قوم سدھرتی نہیں اللہ تعالیٰ ہی اس قوم کا رکھوالا ہے تو دعا کیجیے کہ اللہ تعالیٰ ہماری قوم میں اللہ تعالیٰ بدلاؤ لائے اللہ تعالیٰ سب صبر دے حوصلہ دے تو مجلس کے ساتھ جڑے رہیں ہم ایک جگہ بیٹھ کر دل سے دل ملاتے رہیں تاکہ ہم کچھ شیطان اچک نہ لیں چلیے ہمارے پاس آدھا گھنٹہ ٹائم اس آدھے گھنٹے میں ہم سنتے ہیں کہ یہ بڑے گناہ کیا ہوتے ہیں آپ نے فرق سمجھ لیا کہ بڑے گناہ کا مطلب ایسے گناہ جو جس کو دھونے کے لیے کچھ کوشش کرنی پڑتی چھوٹے داغ دھبے ہیں آپ پانی سے دھونے چلے جائیں لیکن آئل کا دھبا لگ گیا یا کسی اور دھبا لگ گیا جائے آپ اسے دھونا پڑے گا سرف لگا کے آلہ لگا کے پتہ نہیں کیا کیا لگانا پڑے گا اس کو دھونا پڑے گا بالکل گناہوں کے دھبے ایسے چھوٹے موٹے گناہ ہوتے ہیں اللہ سے استغفار کرو یا اللہ معاف کر چلے جائیں
लेकिन कुछ बड़े बड़े गुनाह हैं जो जाते नहीं हैं, जैसे अल्लाह ताला ने फरमाया। छोटे गुनाह कैसे माफ़ होते हैं? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि पांच नमाजें आप फजर की नमाज पढ़ेंगे, दोहर की नमाज तक जो छोटे छोटे मिस्टेक होंगे वो माफ़ हो जाए, एक नमाज से दूसरी नमाज माफ़ हो जाए, और जुमे से जुमे तक, एक जुमे से जुमे तक जो भी गुनह होंगे माफ़ हो जाएंगे, रमजान से रमजान तक कोई भी गुनह नहीं हो जाएंगे। तब इसका मतलब नहीं गुनह करते रहो रमजान में माफ़ कर देते, गलती से गुनह हो गए तो अल्लाह ताला माफ़ करेगा, अगर किसी को शेवा बना ले तो फिर मामला मुश्किल, ऐसे तो नहीं। तो छोटे गुनाह माफ़ हो जाएंगे, लेकिन जो बड़े बड़े गुनाह हैं, जैसे एक बड़ा गुनाह जो हम कहते हैं शिर्क, अल्लाह के साथ शिर्क करना एक बहुत बड़ा गुनाह है। अल्लाह ताला ने तो कुरान में कह दिया सूरह निसा में, इन्नल्लाह ला यग़फिरु अन युशरक बिह वयग़फिरु मा दून ज़ालिका लिमन यशा वयग़फिरु मा दून ज़ालिका लिमन यशा। अल्लाह शिर्क को माफ़ नहीं करता, उसके अलावा जिसको चाहे माफ़ करता। इसीलिए हम लोग ऐसे कब्र परस्तों से, मुजावरों से जो कब्र की मिट्टियाँ चाटते हैं, हम सख्त नफरत करते हैं। अगर वो तौबा कर लें तो वो हमारे भाई, अगर वो कब्रों का तवाफ करें, कब्रों पर चादरें चढ़ाएं, कब्रों का पैसा खाएं और वहाँ बैठकर वो चंदे वसूल करें, लोगों से नजराने वसूल करें, वहाँ चादरें चढ़ाई जाएं, लोग वहाँ नजराने पेश करें, जो अल्लाह के घर का तवाफ करना चाहे, अगर कब्रों का तवाफ होता है तो हम सब नफरत है। ये बहुत बड़ा गुनाह है, बहुत बड़ा गुनाह है। इसीलिए हदीस में फरमाया गया एक दूसरा गुनाह जिसके बारे में हम कहते हैं बड़े गुनाहों में से, ये है कि नमाज का छोड़। पहले आप इसको अच्छी तरह समझ लें कि बड़े गुनाह किसे कहते हैं। हर वो गुनाह जिसको बड़ा गुनाह करार दिया गया हो, अल्लाह ने उस गुनाह पर बहुत ही सख्त सज़ा सुनाई हो, या उस पर अल्लाह ताला ने कोई हद मुकर्रर की हो, ये गुनाह करे तो ये सज़ा, अल्लाह ताला ने कोई वो बड़ा गुनाह अल्लाह ताला ने हद मुकर्रर कर दी हो, या ऐसा गुनाह जिसके करने वाले पर अल्लाह ने लानत की हो, जैसे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और अल्लाह ने लानत की, कहा लअनल्लाहु ज़व्वारातिल क़ुबूर, ऐसी औरतों पर लानत हो जो कब्रों की ज़ियारत करती। देखा कितनी कहा जिसे बताया, ऐसी औरतों पर लानत हो जो कब्रों की ज़ियारत करती हैं, इन्हें कब्रों का तवाफ करें। लअनल्लाह आकिल रिबा, अल्लाह उस आदमी पर लानत करे जो सूद खाता है, वड्डी खाता है, उस पर लानत। ये सब गुनाह है कबीरा में आता है। रिश्वत लेने वाला, हाँ रिश्वत लेने वाला, ब्राइब लेने वाला, ये भी अल्लाह ताला की लानत का मुस्तहिक है। तो ऐसी तरह उसे भी बड़ा गुनाह कहते हैं जिसके करने वाले पर जन्नत हराम कर दी गई। ये सब बड़े गुनाह में आते हैं। ये गुनाह तो मैंने बता दिया शिर्क। दूसरा बड़ा गुनाह नमाज है, इसलिए कि नमाज इंसान के इस्लाम और कुफ्र में फ़र्क करती है। नमाज पढ़ने वाला मुसलमान है, नमाज छोड़ने वाला काफिर है। इसी तरह बड़े गुनाहों में से एक गुनाह है वालिदैन की नाफरमानी। वालिदैन की नाफरमानी, हुकूकुल उम्महात, घर में बाप माँ बाप नाराज़ हों, माँ बाप से आप बात न करें, उम्रा कर लें, हज कर लें और माथा टेक टेक कर मस्जिद में दुआ करते रहें, घर में बाप नाराज़ है, माँ नाराज़ है, तो अल्लाह ताला उसकी दुआएं कबूल नहीं करेंगे। देखा कि माँ बाप की नाफरमानी ये बड़े गुनाहों में शुमार होता है, जिससे हुकूक़ अल-हुकूक़ कहते हैं, यानी माँ बाप की नाफरमानी किसी ने की, ये बड़े गुनाहों में शामिल होता है। इसी तरह नाहक किसी को कत्ल करना, एक मुसलमान को कब कत्ल किया जा सकता है? अगर उसने किसी को कत्ल किया, अगर इस्लामिक गवर्नमेंट है तो उसके बदले में कसास में उसे कत्ल किया जाए। अगर वो कॉम्पनसेशन देता है, वो लेने पर राजी होता है तो बात अलग है, अगर सामने वाला माफ़ कर देता है तो बात अलग है, अगर माफ़ भी ना करे कॉम्पनसेशन भी ना ले तो उसे कत्ल कर दिया जाएगा, वो भी इस्लामिक ममलकत हो यहाँ वाला। इसी तरह अस्सय्यिबुज़्ज़ान,
अगर कोई बूढ़ा होकर जिना करे तब भी उसे कत्ल कर दिया जाए। देखा एक आदमी बूढ़ा हो जाता है तो मतलब है कि अब उसको अल्लाह के करीब हो जाता है, तैयारी शुरू कर देता है, लेकिन बुढ़ापे के हालत में ऐसे काम करे तो क्या करेंगे, कत्ल कर दिया जाए। वर्रिद्दा अगर कोई मुर्तद हो जाता है, बोलता है कि नहीं नहीं मैं मुसलमान नहीं रहता, मैं कोयल जाता हूँ, मैं चर्च को चले जाता हूँ, हमारे बाबा अम्मा मुसलमान नहीं, मुसलमान नहीं, ऐसे कितने की बच्चे, कितने की बच्चे ही सिर्फ औरत के वास्ते इस्लाम को छोड़ देते हैं, नहीं मुझे उससे प्यार हो गया, मुझे इस्लाम न को, ऐसे कई लोग हैं अल्हम्दुलिल्लाह। अगर इस्लामी ममलकत है तो क्या कर दिया जाएगा, उनसे बोला जाएगा तौबा करो, नहीं तो उनको कत्ल कर दिया जाएगा। तो ये चीज़ें हैं, उसी पर किसी का कत्ल होता है बिना जुर्म, अगर किसी को कत्ल करना ये बहुत बड़ा गुनाह है, बहुत बड़ा गुनाह है, बगैर किसी रीज़न के कोई किसी पर अगर ये करता है। इसी तरह झूठी गवाही देना, अला कौल अज़्ज़ूर, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम टेक लगा कर बैठे थे तो किसी ने आकर पूछा, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब देते देते टेक छोड़ कर कहा शहादत ज़ूर, ये झूठी गवाही बहुत बड़ा गुनाह है, बहुत बड़ा गुनाह है। जैसे कई किसी बच्चे का रिश्ता होता है, वो लोग आपको तुम्हारे पास पूछे, अरे वो बच्चा कैसा है, मेरी बेटी को दे रहा है, तुम नाराजी नहीं, तुम्हें कहाँ बोले, हाँ वो हर चीज ना पूछ, ये झूठी गवाही की सच्ची गवाही, झूठी तो ना वो बच्चे के बारे में मालूम नहीं, वो बच्चे के अखलाक के बारे में मालूम नहीं। इसी तरह लोग बच्चियों के बारे में बोलते, इसी तरह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, जर लोग क्या करते हैं, जो को उसके मर्द के खिलाफ बरगलाता, किसी की बीवी के पास जाए बैठ जाए, तुम्हारे शोहर यहाँ दिखते हैं वहाँ दिखते हैं, हाँ तुम्हारे शोहर और एक शादी की ख्वाहिश में ही, ऐसे सब बोलते, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बोला ये बदतरीन आदमी है जो किसी की बीवी को क्या करता, उसके शोहर के खिलाफ बरगलाता, दिल में दुश्मनी डालता। लेकिन बीवी को भी तो ऐसा नहीं होना चाहिए ना, लोग हजार होते मियाँ बीवी की मोहब्बत अटल होती, एक औरत अपने शोहर को जितना पहचानती है कोई और नहीं पहचान सकती, इसलिए कि दोनों के दरमियान जो मोहब्बत जो निकाह से पैदा होती है वो बहुत अजीम मोहब्बत होती है। शोहर कैसा भी रहने दे लेकिन बीवी इज्जत से उसका नाम दे, हमारे आए उन्होंने आए गए लेकिन कभी भी बदजुबानी नहीं करे, इसलिए कि उसके हस्बैंड से उसे क्या होता है, एक लगाव होता है, एक अनागत होता है। इसी तरह बड़े गुनाहों में से एक गुनाह जैसे बताया गया, वालिदैन पर लानत भेजना, वालिदैन पर लानत भेजना, माँ बाप को गाली देना, जैसे बच्चे माँ बाप से कहते हैं तुम्हें मेरे वास्ते क्या करें, करना ज़रूरी है, माँ बाप पर ये ज़रूरी नहीं कि वो बच्चे के वास्ते कब भी करें, बच्चों पर ज़रूरी है कि वो माँ बाप के लिए करें, माँ बाप ने तुमको पैदा किया यही सबसे बड़ी चीज़ है, यही सबसे बड़ी चीज़ है, माँ बाप को आप नहीं बोल सकते। कितने ऐसे नाफरमान बच्चे हैं अपने मोबाइल के रिचार्ज के लिए, अपने कपड़ों की सिलाई के लिए, खरीदे के लिए माँ बाप को तंग करते, माँ बाप से पैसा मांगा, ये शर्म की बात है, शर्म की बात है कि बेटा जब जवान हो गया है और बेटे के हाथ पैर मजबूत हो गए तो जाए मेहनत करे कमाए, अपने से कपड़े खरीदे, अपने से मोबाइल रिचार्ज कर दे, बूढ़े बाप पर बोझ क्यों बनता है, और बाप देता नहीं है तो फिर गालियों की बुछाड़ होती, आपने पैदा क्यों किया, आपने मेरे लिए क्या किया, ऐसी नाफरमान बात बोलती, हाँ अलैहियाद बिल्ला, कहा कि बहुत बड़ा गुनाह, बहुत बड़ा गुनाह है। और इसी तरह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 7 बड़े गुनाहों से जो बनाया इस तब सबअल मुबीका, 7 बड़े बड़े गुनाह बताए गए हैं, उसमें से एक तो कहा शिर्क, ये तो बहुत बड़ा गुनाह है, दूसरा है जादूगरी, अल्लाह बहुत डेंजर चीज़ है, कभी दुकान पर वो आप जाएंगे तो गोश्त की दुकान पर कुछ लोग लेने आ जाते हैं, वो दिल दे क्या दे
कुछ उसमें जादू करने वाले भी होते हैं, कैस पे जादू, उस पर जादू कर रहे हैं और अजीब अजीब जादू कर लोग हैं, किन किस किस चीज़ों पर जादू करते हैं, किन किस चीज़ों पर जादू करते हैं। तो अल्लाह के नबी से फरमाया कि ये बहुत बड़ा गुनाह है, इसीलिए जादूगर की सज़ा क्या है, जादूगर की सज़ा क्या है, हाँ कत्ल है। इस्लामी ममलकत है तो जादूगर की सज़ा क्या है, हद्दुस्साहिरी कत्ल, अल-कत्ल, जादूगर की सज़ा कत्ल है। तो जादू का सीखना और किसी ने जादू किया है तो जादू का इलाज जादू से कराना, ये सब चीज़ें गलत हैं। अब अगर कोई कहता ऐसा जादू होता क्या, अब अल्लाह बेहतर जानता है। कुरान ने कहा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जादू किया गया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद कहते हैं कि कई दिन तक मुझे मालूम नहीं होता था कि क्या हो रहा, कोई काम करता लगता कि मैंने नहीं किया। बाद में दो फरिश्ते अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए, एक सरहाने बैठा एक पैर के पास बैठा, दोनों फरिश्तों ने बात किया, अरे इनको क्या हुआ, बोला कि इन पर जादू किया गया। किसने किया है, लबीद इब्न अक्सम, जो मदीने का एक यहूदी जादूगर था उसने किया है। अच्छा उसकी बेटियों ने किया है, किसने किया है, कुछ बाल हैं जो फुला बिर दरवान, एक कुआ है बावड़ी है, उस बावड़ी के पत्थर के नीचे छुपा के रखे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ लोगों को भेजा, वहाँ गए उस चीज़ को वहाँ से निकाला और पानी लाल हो रहा था। और फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इलाज के तौर पर दो सूरतें अल्लाह ताला ने अता फरमाई, सूरतुन कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक, ये दो सूरतें जादू का इलाज है, जादू का इलाज है। तो अब कौन है, हम लोगों से बोलते हैं कि ये दो सूरतें पढ़ लो जादू नज़र जो भी है इलाज हो जाएगा, बोले तसल्ली नहीं होती। अच्छा तसल्ली किस में होती, क्या आत्मित में मुर्गी लाओ, सफ़ेद मुर्गी काली मुर्गी हिसाब फिरा को डालो, नींबू लाओ, तब हमें क्या होती तसल्ली। अब अल्लाह जो इलाज बताए उसमें तसल्ली नहीं, वो काली मुर्गी में नींबू में उसमें तसल्ली बोले तो हमें क्या बोलो, क्या बोलें हम तसल्ली। अल्लाह ताला कह रहे हैं कि देखो ये दो सूरतें हैं और कुरान है जो शिफा है आपके। तो जादू बड़ा गुनाह है, बड़े गुनाहों में शुमार होता है। इसी तरह एक और बड़ा गुनाह है, यतीम बच्चों का माल हड़प कर जाना। अगर आपके कस्टडी में आप किसी यतीम बच्चे के गार्डियन हैं तो अल्लाह से डरें, अल्लाह से डरें। अल्लाह ताला ने कहा कि यतीम बच्चों का माल जो खाते हैं वो अपने पेट में अंगार भरते हैं, क्या भरते हैं, अपने पेट में अंगार भरते हैं। यतीम बच्चों का मामला इतना नाजुक, बहुत नाजुक, तो ये बड़े गुनाहों में शुमार होता है। और इसी तरह मोमिन और मासूम औरतों पर तोहमत लगा, ये हमारे माशरे में बहुत होता है, बहुत होता है। अरे किसकी बेटी के ताल्लुक से क्या बोलते हैं, ज़रा सोच के बोलो, कोई पूछा बोलो भाई मालूम है तो मालूम, बोलो नहीं क्या भी नहीं सुने सो बात सब बोलो। अच्छा वो उसका बेटा ऐसा, इसकी बेटी ऐसी, जैसे इन पूरा कैमरे लगा दो देखे ज़रा, हाँ तो पहले तुम्हें अपनी ज़िंदगी कैमरा लगा दो देखो हम कैसे हैं। तो दूसरों की ज़िंदगियों के बारे में कहा कि अगर तोहमत लगाते हैं, तोहमत के माने एलिगेशन, यानी लोगों पर आप तोहमत लगाना किसी की बेटी पर किसी के बेटे पर, उन्हें वैसी इन्हें ऐसा, कहा कि बड़े गुनाहों में शामिल होता है, ये बड़े बड़े गुनाह हैं जो अल्लाह तबारक ताला चाहे तो माफ़ करे, अल्लाह ताला चाहे तो सजा दे। इसी तरह एक और चीज़ बड़े गुनाहों के बारे में आता है कि अपने नेबर को तकलीफ देना, पड़ोसी को क्या करना, तकलीफ देना। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में ऐसे ही पड़ोसी को कोई बहुत सता रहा था तो ये बताया गया कि अच्छा ऐसा करो तुम्हें पूरा सामान उठा को घर के बाहर डाल के वहाँ बैठ जाओ। अब लोग ऐसा करे पूरा घर का सामान निकाल को घर के बाहर डाल के बैठ गए। अब लोग आते जाते बोलते क्या साहब यहाँ बैठे, नहीं नहीं मेरा पड़ोसी सताता उसके वास्ते मैं यहाँ बैठा। अब वो पड़ोसी दौड़ के आया बोला वाह आपसे सताता नहीं तो घर में चल जाओ। तो ये पड़ोसी इसलिए कि पड़ोसी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि ये बड़े गुनाहों में से ये है कि आदमी अपने पड़ोसी की बीवी से जिना करे,
तो इसलिए कि कोई भी मुसीबत आई किसी पर तो सबसे पहले कौन आएगा? बाजू घर वाले, दूर वाले बाद में आएंगे। हमें क्या करते हैं, दूर वाले को खुश रखते हैं, अपने बाजू घर वाले को क्या रखते हैं, क्या तुम्हें प्रॉब्लम उससे रहेगा? अब जितने मेरे साथ बैठे हैं जरा आंख बंद करके सोचो, तुम्हारे बाजू घर वाले से कितने तुम्हारे ताल्लुकात अच्छे हैं। हमारे इस मजलिस में 10-15 तो ऐसे रहेंगे उनके बाजू घर वाले से हालत अच्छी, पूरे घर से ताल्लुक अच्छा रहेगा, लेकिन बाजू घर वाले से हमारा मामला अच्छा रहेगा। हालांकि जरूरत इस बात की है कि आसपास जो लोग हैं, इसीलिए कहते हैं कि पड़ोसी कौन है, अक्रब मिनकल बाब, तुम्हारे घर की दहलीज से दूसरा का दहलीज कितना करीब है उन्हें तुम्हारा पड़ोसी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि वो शख्स मोमिन नहीं हो सकता जो पेट भर खाकर सो ले उसका पड़ोसी भूखा। पड़ोसी भूखा है, इन्हों खा को डारा डकारा देखो, दाता में से निकाल लेगा, बोला कि आप मोमिन नहीं। आदमी कोशिश करे अपने पड़ोसी का हक अदा करे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कहते हैं जिब्रील इतनी वसीयत करते थे वह पड़ोसी के बारे में, लगता था कि मुझे वरासत वारिस न बना, सही वर रही थी कि मेरे जायदाद में उसे हिस्सा देने की बात है। तो पड़ोसी से अगर कोई पड़ोसी को तकलीफ देता है, पड़ोसी को कैसा तकलीफ देते हैं, हमारे घर का पूरा कचरा उनके सामने ला कर रखना, हद से ज़्यादा टीवी का साउंड बढ़ाना, कोई भी हमेशा घर में गड़बड़, चैन सुकून सब खत्म, बाजू घर वाला परेशान। इसलिए कहते हैं उत्लुबुल जा कब्ल अद्दा, पड़ोसी कैसा है देखो, घर कैसा है देखने से पहले। तुम्हें कहा भी किराए पर जाना, पहले क्या देखना, घर देखना नहीं, घर के बाजू कौन है पड़ोसी वो देखना, घर बाद में देखना। तुम्हें घर अच्छा है तुमको चले गए, पड़ोसी गलत है तब ना काम बने। उत्लुबुल जा कब्ल अद्दा, यानी नाइबर कैसा है पहले देख लो, घर देखने से पहले। तो इस बात का इसीलिए कहते हैं कि पड़ोसी को तकलीफ देना नहीं चाहिए। इसीलिए और एक चीज जिसे कहते हैं तकब्बुर, ये बड़े गुनाहों में शुमार होता है। तकब्बुर, तकब्बुर, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक सहाबी आए, आकर पूछा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे अच्छे शू पहनना, अच्छे कपड़े पहनना अच्छा लगता है, क्या एक तकब्बुर में से है? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि नहीं, इन्नल्लाह जमील युहिब्बुल जमाल, अल्लाह ताला खूबसूरत है खूबसूरती को पसंद करता है। लेकिन तकब्बुर क्या है, बतरुल हक व गद्दुन नास, कहा कि आप हक का इनकार करें, हक को नहीं माने और लोगों को नीचे इससे देखें। कुछ लोगों की आदत होती है हमें बड़े सारे लोग चुपके छोटे, कहा कि ये तकब्बुर, लोगों को नीची निगाह से देखना, जलील निगाहों से देखना, मैं बड़े बाप का बेटा, मैं बड़े खानदान का बेटा, बाकी लोग सो छोटे छोटे लोग, बोला सुबह ऐसे सुन, ये तकब्बुर है, अल्लाह ताला इसे पसंद नहीं करता है। इसीलिए हशर कियामत के दिन अल्लाह ताला तकब्बुर करने वालों को छोटे छोटे कीड़ों की शक्ल में पैदा करेगा, लोग अपने पैरों से रौंदते हुए चलेंगे, ये तकब्बुर का अंजाम। अल्लाह अल्लाह, आप ये सोचें कि सो अच्छे लोग हैं मैं बुरा हूँ, मुझे अच्छा बना, सौ जन्नत में जाने वाले हैं। इसीलिए हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला ने कहा कि अगर अल्लाह सारे लोगों से कहे कि सब जन्नती हैं सिवाय एक के, तो मैं समझूंगा कि वो एक मैं हूं। समझ में आई बात? अगर अल्लाह कह दे कि सारे लोग जन्नती हैं सिवाय एक के, तो मैं क्या समझूंगा, वो मैं ही हूं। तो अपने आप में तवाज़ु सिंपलिसिटी पैदा करें, तकब्बुर न करें। इसी तरह एक और चीज जिसके बारे में कहते हैं चुगलखोर, चुगलखोर हमें प्लान तो की जबान में, हमारे दाशा मकान की जबान में बोलना बोले तो लगाओ बुझाओ बोलते, क्या बोलते हैं लगाओ बुझाओ बोलते, बोल रहे तो जर नवा खास इसके वास्ते सके, इधर का बात नहीं ले जाकर उधर लगाते, उधर का बात उनको तसल्ली मिलती, वो काम ही चुना करते रहते। कहा कि बड़े नामुशुमार, इससे खानदानों में आग लग जाती, खानदान बिछड़ जाते हैं,
एक आदमी की वजह से। इसीलिए कहते हैं कि दिल्ली में वो पुराने ज़माने में कई जंगें हुई सिर्फ इसकी वजह से। दिल्ली कई बार उजड़ी, कई बार बसी, सिर्फ अफवाहें फैलाने की वजह से। बस लोगों में बातें फैलाएंगे, क्या भी नहीं रहेगा। और वो इतने एक्सपर्ट वो लोग रहेंगे, ऐसा बोलेंगे जैसे नौहंख्या से अभी देखो आती है, वह क्या भी नहीं रहेगा। कहा कि ये चोलखोर, इसीलिए कहते हैं कि जो दूसरों की बात लेकर आपके पास आता है, आप यकीन रखिए वो आपकी बात भी लेकर जाता है। आप ऐसा खुश नहीं हो इन्हें अच्छे इन्फॉर्मर, इन्हें अच्छे बातें लाता लाता से नहीं, लेकर जाता उन्हें आया तो अप डाउन दोनों दल का खाली वन में आता नहीं। तो इधर से जो लाता है वो क्या करता है, बातें लेकर जाता है। ये बड़े गुनाहों में शुमार होता है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसीलिए हदीस में फरमाया, कियामत के दिन अल्लाह के नज़दीक वो शख्स बदतरीन आदमी होगा जो दो चेहरे वाला हो, डबल फेस। दो चेहरे बोले तो डबल फेस, दो चेहरे वाला होगा, यानी एक जगह एक बात करता है तो दूसरे लोगों के नज़दीक बिल्कुल दूसरी बात करता हो। तो अल्लाह ताला, ये बड़ा गुनाह है, इससे आदमी को बचना चाहिए। इसी तरह बड़े गुनाहों में से एक और चीज़ जो अल्लाह ताला को पसंद नहीं है, खुदकुशी करना, सुसाइड। सुसाइड हमारे इस्लाम में नहीं, हम लोग देखते हैं मुख्तलिफ सुनते भी हैं। अभी हाल में आईटी में कोई पीएचडी का स्टूडेंट था, बच्चे सताते कॉलेज में, बर्दाश्त नहीं कर सका, उसने सुसाइड कर लिया, सुसाइड नोट लिखा। लेकिन वो दूसरे कर सकते हैं, लेकिन एक मुसलमान का बच्चा या मुसलमान औरत नहीं कर सकती। रिश्ते नहीं आ रहे हैं, परेशान हैं, चलो ये रास्ता आसान है, नहीं, ये मुसलमानों की आदतें हैं। इसलिए कि जान हमारी नहीं, अल्लाह की। अल्लाह जब लेगा जाएंगे, अल्लाह जब तक जिंदा है रखेंगे। ऐसे नहीं कह सकते माई बॉडी माई विश कह बोलते ना, वैसा कह भी हमारे पास नहीं, ये बॉडी हमारा नहीं, ये तो अल्लाह ताला का दिया हुआ है। अल्लाह ताला जब चाहे, वला तक्तुलु अनफुसकुम इन्नल्लाह काना बिकुम रहीमा, अपने आप को कत्ल न करो, इसलिए कि अल्लाह तुम्हारे ऊपर मेहरबान। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसीलिए कहा कि जो शख्स अपने आप की जान किसी चीज़ से निकालेगा, क़यामत तक वैसे ही वो निकालता रहे। अगर जहर पिया है तो जहर पीता और जहर पीता रहेगा, अपनी जान निकलती रहेगी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में एक सहाबी थे, बहुत ज़ोर से जंग लड़ रहे थे, बहुत इससे लड़ रहे थे। सहाबा खुश हो गए देख के, बोला अल्लाह के नबी देखिए कितनी शुजात से जंग लड़ते हैं। अल्लाह के नबी से फरमाया कि बात ठीक है लेकिन वो जन्नती नहीं। अल्लाह के नबी से वही इसके ज़रिए से बता दिया गया। उसके बाद सहाबा भी परेशान थे, ऐसे कैसे हो कि एक आदमी इतनी शुजात के साथ, दलेरी के साथ, हिम्मत के साथ जंग लड़े और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसा कह रहे। तो बाद में ऐसा हुआ कि उनको तलवार का ज़ख्म आया, वो बर्दाश्त नहीं कर सके, तलवार ज़मीन में गाड़ के ऊपर से कूद गए, इन्होंने सुसाइड किया। तो लोगों ने कहा सदक अल्लाह सदक रसूल, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सच्ची बात कही। तो मालूम ये होता है कि लोग समझते हैं कि सुसाइड ये मुसीबतों का इलाज है, हरगिज़ नहीं, वो मुसीबतों की इब्तिदा है। एक मोमिन सब्र करता है, हालात जैसे भी आए आप सब्र करें, अल्लाह ताला से दुआ करें। हमारे बड़े बड़े उलमा इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह जेल में थे, कलातल महबस यानी जो किले का बड़ा सा जेल था, जेलों में बंद करके रखा गया था। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़िंदगी में कितनी तकलीफ़ें उठाई, कभी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिलाल बिन रिबाह से नहीं कहा कि तुम खुदकुशी कर लो, उनकी खाल निकल जाती थी, चमड़ी निकल जाती थी, आग में आग बर्दाश्त करते थे लेकिन अहद अहद के नारे लगाते थे, लेकिन सुसाइड का सहारा उन्होंने हरगिज़ नहीं लिया। तो सारे बच्चों से मैं कहता हूँ कि ज़िंदगी का मज़ा इसी में है कि आप हालात का मुकाबला करें, हालात का मुकाबला करना सीखें। अगर कोई सुसाइड का रास्ता इख्तियार करता है तो बुज़दिल है, बेहिम्मत है, उसके अंदर हिम्मत नहीं। तो आप देखेंगे कि कैसे बड़े बड़े जर्नेल और कर्नेल थे जो चाहते तो ये रास्ता इख्तियार करते,
उनको फांसी दे दी गई, गोलियों से उड़ा दिया गया। और कैसे, रिफॉर्मर्स थे लेकिन उन्होंने सुसाइड का रास्ता इख्तियार किया। सुसाइड वही करता है जो बुज़दिल होता है, जो बेहिम्मत होता है, जो कोहार्ट होता है। लेकिन बड़े हिम्मत वाले लोग हालात से निबर्दाजमा होते हैं, हालात का मुकाबला करते हैं, लेकिन ये दूसरा रास्ता हरगिज इख्तियार नहीं करते। इसलिए कि सबसे पहले शरीयत ने हमको मना किया, शरीयत में इसकी इजाज़त नहीं है। शरीयत ये कहती है कि आने वाले हालात पर सब्र करो, अल्लाह ताला से दुआ करो, या अल्लाह जब तक मेरे लिए ज़िंदगी बेहतर है जिंदा रहो, जब बेहतर नहीं है तो मुझे मौत दे, और मौत भी दे तवफ्फनी मुस्लिमन व अल्हिक़नी बिस्सालिहीन, इस्लाम की हालत में मुझे मौत दे और नेकों के ज़ुमरे में मुझे शामिल करवा। अल्लाह ताला से आप ऐसा दुआ करें। इसी तरह एक और चीज़ बताकर हम अपनी बात ख़त्म करते हैं, और भी कुछ चीज़ें हैं कल के दर्स में हम सुनेंगे। ये रिश्तों को तोड़ने वाला, अल्लाह, ये बड़ी डेंजर वाली बात है, रिश्तों को तोड़ने वाला, ला यदखुलुल जन्नता काटिउ रहिम, ऐसा आदमी जन्नत में दाखिल नहीं होगा जो रिश्तों को तोड़ता है। जैसे एक आदमी किसी की बेटी से शादी कर लेता, दो तीन महीने अच्छा चलते, उसके बाद बोलता देखो तुम्हें जाना नहीं, क्या तुम्हें क्या नहीं करना, तुम्हें तुम्हारे अम्मी के घर को नहीं जाना, अब इन्हें रिश्तेदार को बुलाया कि तोड़ा है, हाँ तोड़ा क्यों बुला, तोड़ डाला नहीं होगा खिस्सा। तो उसे यह हदीस सुना, ला यदखुलुल जन्नता, रिश्तों को तोड़ने वाला क्या नहीं होगा। ये मामले में किधर डायमिनेशन है वो लोग कर लेते, अगर दादा का जोर ज़्यादा है तो उन्हें अपना चला लेता, नाना का जोर ज़्यादा है तो इन्हें भी नहीं करना, उन्हें भी नहीं करना। बच्चे क्या हो जाते हैं परेशान, खाली बच्चों को दादा को मालूम रहता, नाना को मालूम नहीं, या नाना मालूम रहता दादा को मालूम नहीं, इसमें क्या आते जाते नहीं ना, कब तुम आपको गोद लिए तो क्या ही नहीं, पागल मंजे गोद लेता करो, अरे मैं तेरा नाना रे, मैं तेरा दादा रे, बोलना पड़ा। ला यदखुलुल जन्नता काटिउ रहिम, रिश्ते नाते तोड़ने वाले क्या नहीं करेंगे, जन्नत में नहीं जाएंगे। तो ये जो ख़ानदान के रिश्ते बनते हैं, ये इसलिए बनते हैं कि रिश्ते बाकी रहें। अब अगर हज़ार बोले आप, मैं आपको हज़ार बोलूँ कि ये हदीस गलत है, अल्लाह के नबी की बात गलत है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो रिश्तों को जोड़ो, रिश्तों को जोड़ो ताकि हम जन्नत में जा सकें, हम सब जन्नत में जा सकें। कोई भी रिश्ते हैं, फूफी का रिश्ता, खाला का रिश्ता, मामी का रिश्ता, नाना नानी, दादा दादी, ये जो कुंबे कबीले हैं, ये प्यार और मोहब्बत के बागीचे हैं, इसे आबाद रखें, बरकतें आएंगी, घर में बरकतें होंगी, रोजी रोटी में बरकत होगी। ये तोड़ते तोड़ते कहाँ तक जाएंगे, क्या सारी दुनिया में आप अकेले ही रहेंगे, क्या सारा संसार अल्लाह ने आप अकेले ही के लिए बनाया। अल्लाह ताला चाहता है कि बड़े से बड़े ख़ानदान बने, बच्चा बड़े प्यार से कहे कि मैं इतने बड़े ख़ानदान में रहता हूँ, मेरे मामू हैं, खाला हैं, फूफी हैं, नाना है, नानी हैं, ये सारे कुंबे कबीले हैं। तो क्लियर हदीस हमारे साथ हैं, रिश्ते नाते तोड़ने वाले जन्नत में नहीं जाएंगे, जन्नत में नहीं जाएंगे। इसको हमेशा ध्यान में रखें। कुछ लोग फख्र करते हैं, मैं शादी करके बुला ले कहना उतच, मैं कभी गया नहीं करता, जाच न करो, हाँ वो फख्र करता हूँ मैं गया छ, सुभान अल्लाह क्या जी, अरे वहाँ से तूने शादी करके नहीं लाया है, उस बाप की जिगर गोशे को तू ला लिया, दिल के टुकड़े को तूने लाया, और तू समझता है कि फिर मैं नहीं गया, अजीब इंसान है। तो मेरे कह हमारे सामने बातें और भी हैं, इंशाअल्लाह कल के दर्स में हम सुनते हैं। ये सब बड़े गुनाह हैं, इससे खुद भी बचें, मैं भी बचूं। अल्लाह ताला से दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला हम सबको बचाए रखे। आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।